हदीस आती है कि हुजूर ने फरमाया, जिसने अगर किसी से मोहब्बत की तो अल्लाह के लिए मोहब्बत की, कि अल्लाह को पसंद है कि उससे मोहब्बत की जाए, और किसी से बुग़्ज़ और अदावत रखी तो वो भी इसलिए कि अल्लाह को पसंद है कि उससे बुग़्ज़ रखा जाए, और अगर किसी को कुछ दिया तो इसलिए कि अल्लाह को उसका देना पसंद है, और किसी से कुछ रोका तो इसलिए रोका कि अल्लाह को उसका रोकना पसंद है। यानी इंसान के तमाम अमाल का असल मोटिव जो है वो ज़ाते बारी ताला और उसके अहकाम और उसकी पसंद उसकी नापसंद बन जाए। अगर ये हो जाए तो ऐसे शख्स ने तो अपने ईमान की तकमील कर ली। ये कमाल ईमान का मकाम।